देखिए गाइस, अधिक बारिश होने के कारण दमोह में इस प्रकार से हमारी फसलें खराब हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं गाइस। देखिए नरवा काफ़ी आगे से है, पर यहाँ से ही इसका एरिया कवर हो चुका है। देखिए गाइस, हम लोगों की फसलों में पूरी तरह से पानी और पूरी तरह से नष्ट हो चुकी हैं। देखिए दूर दूर तक पानी नज़र आ रहा होगा आपको। देखिए गाइस, ये हम लोगों की फसलें पूरी तरह से खराब हो चुकी हैं।